Hello everyone. Today I'm going to discuss about the details of deleted portion of class 9 science. So this is the deleted syllabus issued from CBSE. So let us discuss with the revised curriculum and the previous curriculum. So ye purana previous curriculum hai and this is the revised curriculum. So let us start with the first chapter. This is the unit number 1 and this is the first chapter, okay? And in unit number 1, the first chapter has been deleted. Now chapter 1 delete ho gaya hai 2020-21 for this academic year. And this is the second chapter delete nahi hua hai. Keval unit number 1 mein first chapter delete hua hai. Now let us move towards the chapter number 3, particle, nature and their basic units. So ये chapter number 3 है. Chapter number 3 भी revised syllabus में पूरा का पूरा है. That means ये delete नहीं हुआ है. Now we'll move towards chapter number 4, that is structure of items. This is the old one and this is the revised one. So इसमें भी कुछ भी delete नहीं हुआ. Now we'll move towards unit number 2. That is organization of the living world and पहले पिछले old curriculum देख लेते हैं. So this is chapter number 5. Chapter number 5 cell basic unit of life और chapter number 5 this is revised curriculum, कुछ भी delete नहीं हुआ है. Now we'll move towards chapter number 6, that is tissues, organs, organ system, organisms. So this is the old curriculum and this is the revised curriculum. So इसमें भी कुछ भी delete नहीं हुआ है. So chapter number 5 और chapter number 6 में कोई भी part delete नहीं हुआ है. Now we'll move towards the next chapter, that is biological diversity. ये पूरा का पूरा chapter जो है वो delete हो गया है. Now revised curriculum में नहीं है and deleted syllabus में भी that is mentioned. Okay, so chapter number 7, I will show that chapter number 7. So this chapter has been deleted, chapter number 7, diversity in living organism. Okay, so now let us move towards chapter number next. Usi unit mein chapter number 13 hai. This is health and diseases section. Chapter number 13 bhi jo revised curriculum hai wo as it is hai. This is chapter number 13. Chapter number 13 ka jo title hai, that is why do we fall ill. So ye chapter delete nahi hua hai. Next, let us move towards the next unit, that is motion, force and work. So this is chapter number 8 and chapter number 8 jo revised curriculum mein bhi as it is hai. That means ye wala chapter mein koi bhi part delete nahi hua hai. Now we'll move towards the next chapter, that is chapter number 9, force and Newton's law. इसमें भी जो रिवाइज्ड करिकुलम है वो एज इट इज है, तो ये वाला भी पार्ट डिलीट नहीं हुआ है. सो चैप्टर नंबर 8, चैप्टर नंबर 9 जो फिजिक्स का पोर्शन है वो पार्ट बिल्कुल डिलीट नहीं हुआ है. नाउ विल मूव टुवर्ड्स चैप्टर नंबर 10. चैप्टर नंबर 10 यहाँ से लेकर यहाँ तक है और इसमें जो फ्लोटेशन वाला जो पार्ट है वो डिलीट हो गया. दिस इज द चैप्टर नंबर 10, तो वो डिलीटेड पोर्शन में भी देख लीजिए. दिस इज द deleted syllabus issued by CBSE and this is the revised curriculum CBSE के website में है. And I will show कहाँ से कहाँ तक delete हुआ है, that is chapter number 10. So chapter number 10 में ये starting के जितने भी gravitation के portion है that you have to study and from ये भी पढ़ना है. यहाँ से 10.5 से पूरा जो टॉपिक है वो डिलीट हो गया. सो 10.5 दैट इज थ्रस्ट एंड प्रेशर, यहाँ से लेकर ऑल दिस एग्जांपल्स एंड न्यूमेरिकल्स क्वेश्चंस बेस्ड ऑन दिस टॉपिक हैज बीन डिलीटेड. आर्किमिडीज प्रिंसिपल आल्सो, रिलेटिव डेंसिटी आल्सो. सो अप टू हियर दिस इज द समरी पार्ट, यहाँ तक पूरा का पूरा डिलीट हो गया. सो दिस इज चैप्टर नंबर 10. नाउ विल मूव टूवर्ड्स द नेक्स्ट चैप्टर, दैट इज चैप्टर नंबर 11. चैप्टर नंबर 11 वर्क, एनर्जी एंड पावर है, वो बिल्कुल एज इट इज है, राइट. एंड चैप्टर नंबर 12 हैज बीन डिलीटेड.
सो 12th चैप्टर जो है डिलीट कर दिया गया, रिवाइज सिलेबस में नहीं है और डिलीटेड सिलेबस में भी दैट हैज बीन मेंशन. सो वो साउंड चैप्टर है 12th चैप्टर. आई विल शो दिस चैप्टर हैज बीन कम्प्लीटली डिलीटेड. तो कौन कौन से चैप्टर्स पूरा का पूरा डिलीट हो गया? चैप्टर नंबर 7, चैप्टर नंबर 12 यहाँ तक, और चैप्टर नंबर 10 का जो है वो हाफ पार्ट डिलीट हुआ है. राइट, नाउ विल मूव टूवर्ड्स द नेक्स्ट यूनिट, यूनिट नंबर 14. यूनिट नंबर 14 पूरा का पूरा डिलीट हो गया. नाउ देर इज नो यूनिट नंबर 14, नाउ देर इज नो यूनिट नंबर 5. और डिलीटेड सिलेबस में यहाँ पे कुछ बच्चों को कन्फ्यूजन था कि सर यहाँ पे यूनिट 4 मेंशन नहीं है. राइट, बट दिस इज द रिवाइज्ड करिकुलम. रिवाइज्ड करिकुलम में यूनिट 3 नहीं है एंड डिलीटेड सिलेबस में भी दिया है बट लास्ट में दिया है. हियर इट इज मेंशन एंड दिस यूनिट 4, यूनिट 4 जो है वो चैप्टर नंबर 14 है, दैट इज नेचुरल रिसोर्सेस. दिस चैप्टर हैज बीन डिलीटेड. एंड चैप्टर नंबर 15 जो है वो यूनिट 5 है, ये भी डिलीट हो गया है. सो एक बार रिवाइज्ड करिकुलम में देख लेते हैं. सो इसका जो यूनिट वेटेज है दैट हैज बीन रिवाइज्ड. यूनिट जो वेटेज है, पहले यूनिट वेटेज जो था फर्स्ट यूनिट का 23 था, नाउ इट बिकम्स 27 क्योंकि फोर्थ यूनिट और फिफ्थ यूनिट दोनों डिलीट हो गया. एंड सेकेंड यूनिट का वेटेज 20 मार्क्स था, नाउ इट हैज़ बीन रिवाइज्ड टू 26. एंड द थर्ड यूनिट मार्क्स जो 27 मार्क्स का था वो एज इट इज़ 27 मार्क्स का ही है. केवल फर्स्ट और सेकेंड यूनिट का मार्क्स रिवाइज हुआ है क्योंकि जो फोर्थ और फिफ्थ यूनिट का जो टोटल 10 मार्क्स थे वो यहाँ पे डिस्ट्रीब्यूट हुआ है. सो दिस इज द डिटेल्ड डिस्कशन ऑफ क्लास 9th सिलेबस. सो ऑल टुगेदर 4 फुल चैप्टर्स हैज बीन रिलेटेड, दैट इज चैप्टर नंबर 7 डाइवर्सिटी वाला एंड चैप्टर नंबर 12 साउंड चैप्टर एंड चैप्टर नंबर 14 नेचुरल रिसोर्सेज एंड चैप्टर नंबर 15 जो इम्प्रूवमेंट ऑफ फूड वाला जो चैप्टर है, इम्प्रूवमेंट इन फूड रिसोर्सेज. सो पूरे सिलेबस में टोटल 5 चैप्टर डिलीट्स हुए हैं. चैप्टर नंबर 1 जो मैटर इन अवर सराउंडिंग्स है, चैप्टर नंबर 7 दैट इज डाइवर्सिटी इन लिविंग ऑर्गेनिजम्स, और चैप्टर नंबर 12 दैट इज साउंड, एंड चैप्टर नंबर 14 नेचुरल रिसोर्सेज, एंड द लास्ट चैप्टर दैट इज द चैप्टर रिलेटेड टू फूड रिसोर्सेज. सो 5 चैप्टर्स डिलीट हुए हैं और एक ग्रेविटेशन का जो चैप्टर है उसमें हाफ चैप्टर डिलीट हुआ है. सो लॉट ऑफ सिलेबस हैज बीन रिमूव्ड फ्रॉम क्लास 9 साइंस. सो दीज आर द डिटेल्स ऑफ द डिलीटेड पोर्शन फ्रॉम क्लास 9 साइंस. थैंक यू वेरी मच.